दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको अगर फॉर एग्जांपल कोई भी औरत या कोई भी लड़की बहुत ज़्यादा पसंद आ गई है और आप उसको पटाना चाहते हो और आप उसके साथ बात करने से डरते हो और आपको ऐसा लगता है कि अगर मैं उसके साथ बात करने के लिए गया तो कुछ उल्टा सीधा हो जाएगा और आप उससे बात करने में बहुत ज़्यादा डरते हो, तो आपको ऐसा लगता है कि मैं इसको बिना बात किए कैसे पटाऊं, इसको बिना बात किए कैसे इम्प्रेस करूं। तो दोस्तों घबराइए मत, आज के वीडियो में आपको ऐसे 3 प्रकार के काम बताने वाला हूं जिन कामों को आप अगर फॉलो करते हो ना तो आप बात किए बिना किसी भी औरत को पटा सकते हो। तो आज का वीडियो दोस्तों आप पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों जो सबसे पहले प्रकार का काम है वो कौन सा है कि शो योर कॉन्फिडेंस। जी हाँ दोस्तों, कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज होती है ना जो औरत को पुरुषों के अंदर बहुत ज्यादा पसंद होती है। दोस्तों औरतों को ऐसे पुरुष पसंद आते हैं जो डेरिंगबाज होते हैं, ना कि डरपोक पुरुष को औरत पसंद आते हैं। तो दोस्तों आप अगर किसी भी औरत को बिना बात किए पटाना चाहते हो तो आपको उस औरत के सामने अपने अंदर का कॉन्फिडेंस, अपने अंदर का आत्मविश्वास उसको दिखाना पड़ेगा। उसको ऐसे दिखाना पड़ेगा कि मेरे अंदर मैं एक ताकतवान पुरुष हूँ, मैं डरपोक बिल्कुल भी नहीं हूँ। दोस्तों आप अगर उसको ऐसा दिखाने में कामयाब होते हो ना तो वो औरत थोड़ी ना थोड़ी आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाएगी। तो दोस्तों जो दूसरे प्रकार का काम है वो कौन सा है कि शो योर टैलेंट। जी हाँ दोस्तों, हर इंसान के अंदर कोई ना कोई टैलेंट होता है। ऐसा दोस्तों आप बिल्कुल मत बोलो कि भाई मेरे अंदर तो कोई टैलेंट नहीं है। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। हर एक इंसान के अंदर भगवान ने कोई ना कोई टैलेंट जरूर दिया है। आपके अंदर भी कोई ना कोई टैलेंट या कोई ना कोई कला जरूर दिया होगा। उसको बिना बात किए पटाना चाहते हो ना तो अपने टैलेंट को उसके सामने दिखाना पड़ेगा। आप अगर किसी कॉलेज में जाते हो या आप अगर किसी ऑफिस में जाते हो तो आपको उस जगह पर अपना टैलेंट, अपने अंदर की कला सभी लोगों के सामने दिखानी पड़ेगी। अब दोस्तों आप मुझको बोलोगे कि भाई टैलेंट हम कब और कैसे दिखाएं। दोस्तों टैलेंट दिखाने का जो टाइम होता है ना वो दोस्तों कौन सा होता है कि फॉर एग्जांपल आपके ऑफिस में कोई कार्यक्रम है, आपके ऑफिस में कोई फंक्शन होगा तो आप उसके सामने अपने टैलेंट को दिखाओ। फॉर एग्जांपल आपको अच्छा गाना गाना आता है तो आप सभी लोगों के सामने उसको गाना गाकर दिखाओ, तब वो आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाएगी। जो तीसरे प्रकार का काम है वो कौन सा है दोस्तों, टू मेक योर हैंडसम पर्सनैलिटी। जी हाँ दोस्तों, अब आपने अपने अंदर कॉन्फिडेंस तो उसको दिखाया, अपने अंदर का टैलेंट तो उसको दिखाया, पर आप अगर अपने पर्सनालिटी के ऊपर ध्यान नहीं दोगे ना तो दोस्तों वो आपके ऊपर कभी इम्प्रेस नहीं होगी। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि अपनी पर्सनालिटी को सुधारना है, यानी कि आप कैसे कपड़े पहनते हो, आप कैसे लोगों से बात करते हो, आपकी कम्युनिकेशन स्किल कैसी है, आपका सेंस ऑफ ह्यूमर कैसा है। ये सब दोस्तों जब आप इम्प्रूव करोगे तो आप बिना बात के किसी भी औरत को इम्प्रेस कर सकते हो। तो दोस्तों बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।